भाई खड़ा मत रहिए, अपना अपना जगह छोड़िए, पॉइंट कीजिए। वो भैया पैसे का भैया शंकर भैया उन्हीं के पास तो बोरी है हमारी। अरे भैया नीला हाथ बंद क्यों खड़ी है? बोरी ले आओ भाई, क्या नाम है, उधर ले आओ। ये डाले आओ ना उस डब्बे में। नहीं सर मैं मना कर रहा हूं, वो भी अपलोड होगी उस हिसाब से। तभी तो वो उसमें डाल दिया। साफ हो रहा है रहने दो। ये खट्टा काम है पूरा। चलो ये हो गया, उसमें बताओ राकेश तो कितने पौधे मिले? मगर दारू पिए काम भी नहीं कर सकते ना। थोड़ा इधर हो जाओ ना रास्ता जी। हाँ ऐसे छोटा तो है। हाँ डाल डाल। वही तो कमी नहीं है ना, इकट्ठे करना है। मोदी बाबू गलत थोड़ी कह रहे वो। वो अपनी तरफ सही है, लोग क्या मतलब निकालते हैं वो अलग बात।
हाँ बहुत है प्लास्टिक का। करके लो, नहीं तो अपलोडिंग में प्रॉब्लम होगी अगर बड़ी फाइल होगी। अच्छा